السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما امين يا رب العالمين ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی اور بزرگی اسی اللہ کے لیے ہے کہ جس نے مجھے اور آپ تمام کو کووڈ جیسے مہلک مرض سے بیماری سے بچا کر کے زندہ صحیح سلامت صحت و عافیت کے ساتھ رکھا ہے ہم اس بات پر اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیوں نہ کریں کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے ہمارا مالک ہے ہمارا مدبر ہے ہمارا حاکم ہے ہمارا حافظ ہے اور وہی تو ہے جو ساری دنیا کا نظام چلا رہا ہے اس کی اجازت کے بغیر اس دنیا کے اندر کوئی کام نہیں ہوتا وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے بیماری دینا اسی کا کام بیماروں کو شفا دینا اسی کا کام ہے کاروبار میں تجارت میں نفع وہی دیتا ہے اور وہی نقصان بھی کرواتا ہے زندگی اور موت کا مالک وہی ہے اس کائنات میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اسی کے حکم سے ہوتا ہے قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكَ تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاء وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاء وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرِ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ سُبْحَانَ اللَّهِ الْعَظِيمِ درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہم السلام پر خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی امام الانبیاء والمرسلین امام اعظم قائد اعظم مرشد اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید معزز علماء کرام
ذمہ داران جماعت و جمعیت، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، میں نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31-30 آپ کے سامنے تلاوت کی ہے۔ اس مناسبت سے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ باتیں آپ کی خدمت میں میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ رب العالمین مجھے اور آپ تمام کو اپنے سینے میں خالص اللہ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو جگہ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسی محبت کے ساتھ عبادت اطاعت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہم تمام کو جو کچھ ہم کہیں گے سنیں گے ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ محبت ایک اتنا پیارا لفظ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں محبت تو خود بخود اس کے اندر پیار نظر آتا ہے، لیکن یہ جو محبت ہے اگر کسی کے دل میں جگہ کر جائے یا پھر کسی سے ہو جائے تو انسان اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ آئیے قرآن کریم کی اس آیت کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، قل، اے نبی آپ کہہ دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو، اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو۔ یہاں ہم جتنے بیٹھے ہوئے ہیں اگر یہ پوچھا جائے کہ آپ سارے کے سارے لوگ محبت کرتے ہیں، کوئی ہاتھ اٹھائے گا کہ مجھے محبت نہیں اللہ تعالیٰ سے؟ سب کہیں گے کہ ہمیں اللہ سے محبت ہے اور رہے گی مرتے دم تک۔ اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ مجھے اللہ سے محبت ہے، اسے جانچنے کا طریقہ کیا ہے، اسے پرکھنے کا طریقہ کیا ہے؟ پرکھنے کا طریقہ یہ ہے، فاتبعونی، اس کے اندر اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ اطاعت کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ساتھ آپ کی اطاعت کرتا ہے، تو نبی کی اطاعت اور فرما برداری اس بات کی دلیل ہے وہ محبت کس سے کرتا ہے، کس سے محبت کرتا ہے۔ یہ بات ہماری سمجھ میں آ گئی الحمدللہ۔ یعنی اللہ سے محبت کرنے کے لیے شرط کیا رکھی گئی ہے؟ پہلے نبی کی اتباع کی جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر اپنی زندگی گزارا جائے۔ اچھا، تھوڑا سا یہاں اس کو رک کر کے ایک چیز میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا، اتباع کس کو کہتے ہیں؟ اس پر بہت ساری آیتیں ہیں، دلائل ہیں، چونکہ محبت رسول ہے اور اتباع بھی آپ کو سمجھنے کی کوشش کرنا ہے تاکہ وہی محبت کا جذبہ ہمارے اندر آ جائے۔ تو اتباع کس کو کہتے ہیں؟ اتباع کے معنی ہیں پیچھے پیچھے ہو لینا، پیچھے پیچھے چلنا، نقش قدم پر چلنا، یا دوسرے معنی میں اگر آپ انگریزی سمجھتے ہیں ایک چھوٹا سا لفظ ہے اس کو کہتے ہیں فالو کرنا۔ اس کی ایک مثال ایسی ہے اتباع کے بارے میں، آپ کسی بڑے شہر میں رہتے ہیں، مثال کے طور پر آپ بنگلور شہر میں رہتے ہیں، ایک آپ کا دوست یا رشتہ دار بنگلور کے اندر داخل ہوتا ہے اور آ کر ایک جگہ رکا ہوا ہے اور کہتا ہے کہ میں بنگلور پہلی مرتبہ آیا ہوں یا کئی مرتبہ میں بنگلور آ چکا ہوں، لیکن آپ کا گھر کہاں ہے، کون سے ایریے میں ہے، کون سے گلی میں ہے، مجھے معلوم نہیں ہے، آپ آئیں مجھے بلا کر کے لے جائیں، تو آپ کیا کریں گے؟ اپنی گاڑی نکالیں گے اور سیدھے وہاں پر پہنچیں گے جہاں پر آپ کا مہمان آیا ہوا ہے، اس سے سلام دعا کریں گے اور کہیں گے میں آگے آگے جاتا ہوں، آپ میرے، ارے بولو نا جی، پیچھے پیچھے آ جاؤ،
फॉलो मी। अच्छा, मेजबान आगे आगे जा रहा है, मेहमान पीछे पीछे आ रहा है। अगर मेहमान मेजबान आगे जा रहा है और मेजबान ये कहे ये आगे तो जा रहा है ठीक है, इसने कहा मुझे फॉलो करो लेकिन मेरी मर्जी, दो चार किलोमीटर आगे जाने के बाद मेहमान कहने लगता है कि अरे ये तो राइट टर्न में जा रहा है, नहीं नहीं मैं राइट में नहीं जाऊंगा लेफ्ट में जाऊंगा, तो क्या वो मंजिल पे पहुंचेगा? नहीं। अगर मेजबान सीधे जा रहा है और ये यू टर्न करके वापस आ जाए तो क्या ये मेहमान अपनी मंजिल पर पहुंचेगा? नहीं पहुंच सकता। उसको फॉलो करना है, जहां जहां मेजबान जा रहा है मेहमान को उसके पीछे पीछे चल रहा है ताकि वो अपने घर पे पहुंचे तो मेहमान भी मंजिल मकसूद पर पहुंच जाए। ठीक इसी तरह अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करने का अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है। जब तक हम नबी के पीछे पीछे चलते रहेंगे, नबी की तालीमात पर अमल करते रहेंगे, नबी की इताअत और फरमाबरदारी करते रहेंगे, तो इसका मतलब यह है कि नबी की पीछे पीछे चलना यही इत्तिबा है। अगर हम दाएं बाएं मुड़ेंगे तो रास्ते में उधर इधर भटक करके कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन हम अपने मंजिल मकसूद तक पहुंच नहीं सकते। और ये नबी की इत्तिबा करने में इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि आदमी जो है रुके नहीं, दाएं बाएं मुड़े नहीं, उधर इधर जाए नहीं, बल्कि मेजबान के पीछे पीछे जाए। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स आया, एक देहाती आया, और उसने कहा, क्या कहा? दुल्लनी अला अमलिन इज़ा अमिलतुहु दखलतुल जन्ना। ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई ऐसा काम बताइए मैं उसको करूं और सीधे जन्नत में जाऊं। आप लोगों को भी जन्नत में जाने का इरादा है इंशाअल्लाह, सबको इरादा है, अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते आसान फरमाए और हमको जन्नत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। उसने कहा अल्लाह के नबी मुझे कोई ऐसा अमल बताइए काम करूं और सीधे जन्नत में जाऊं। अच्छा, सवाल कितना प्यारा है, आप भी सोच रहे होंगे मौलाना जवाब बताओ जल्दी, हम लोग भी वो काम करके सीधा जन्नत में जाना चाहते हैं, हर किसी की ख्वाहिश होती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार चीजें उसके सामने रखी। पहली चीज, अल्लाह की इबादत कर, अल्लाह की जात में किसी को शरीक न कर। अल्लाह की इबादत कर, अल्लाह की जात में किसी को शरीक न कर। दूसरी चीज, पंज वक्ता नमाजों की पाबंदी कर। तीसरी चीज, रमजान के रोजे रख ले। और चौथी चीज है कि अपने माल की जकात दे दे। आसान है या मुश्किल है? आसान है। अरे सच बोलो, आसान है या मुश्किल है? देखो, तौहीद की बात कहना बहुत आसान है, रमजान के रोजे रखना बहुत आसान है, अपने मालों की जकात देना बहुत आसान है, लेकिन चौथी चीज पंज वक्ता नमाजों की पाबंदी करना, अरे बोलो ना जी। हाँ, यहां आके हिम्मत हार रहे। देखो, पहले बोले जन्नत में नहीं जाना चाहते हैं, अब अहले हदीसों को पट्टी पढ़ाना पड़ रहा है कि भाई नमाज भी फर्ज है, जैसे रोजा फर्ज है, जैसे हज फर्ज है, जैसे तौहीद फर्ज है। हाँ, अब अहले हदीसों को बताना पड़ रहा है कि नमाज भी फर्ज है। अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए, अल्लाह ताला हम तमाम को पंज वक्ता नमाजें मस्जिद में अदा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अगर आप इजाजत देते हैं तो यहां एक दो बातें नमाज के ताल्लुक से कहना चाहता हूं। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। इन्ना आतैनाकल कौसर, अल्लाह ने नबी से कहा कि हमने आपको कौसर अता किया। फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, नमाज पढ़िए अपने रब के लिए। वन्हर, और क्या कीजिए? वन्हर माने कुर्बानी कीजिए। अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और फिर उसके बाद कुर्बानी कीजिए। यह आयत याद रखें, सूरह कौसर की है। एक दुआ है जो कुर्बानी के वक्त में पढ़ना मुस्तहब है,
कुर्बानी के वक्त में पढ़ना मुस्तहब है, पढ़ते हैं तो ठीक है, नहीं पढ़ते हैं तो कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन कम से कम इतने अल्फाज बोलने, बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर, इतना काफ़ी है, ठीक है। दुआ क्या है, इन्नी वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाती वल अर्ध हनीफ़ वमा अना मिनल मुशरिकीन इन सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, पूरी की पूरी आगे दुआएं हैं, मौली साहब से पूछ लो इंशाल्लाह सारी दुआएं बता देंगे, मुझे लेना क्या है इसमें। इन सलाती व नुसुकी, बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी, व महयाय व ममाती, मेरा जीना और मरना, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, किसके लिए है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। अब जरा सोचिए और गौर कीजिए, मेरी नमाज मेरी कुर्बानी, कुर्बानी से पहले क्या है, कुर्बानी से पहले क्या है, नमाज है। सूरह कौसर में कुर्बानी से पहले क्या है, नमाज है। इसका मतलब अहले इल्म का इस बात पर इत्तेफाक है, शेख सालेह अल उसैमीन रहिमहुल्लाह का एक फतवा यह है कि अगर कोई आदमी नमाजें कभी एक मरतबा पढ़ता है और हमेशा छोड़ता रहता है, सिर्फ कुर्बानी करता है, ऐसे आदमी की कुर्बानी को अल्लाह ताला कबूल नहीं करता, बल्कि ऐसे आदमी की कुर्बानी को अल्लाह ताला उसके मुंह पे मार देता है। हम पहले अपने आप को नमाजी बनाएं, फिर उसके बाद कुर्बानी करें। कुर्बानी से पहले नमाज है, और याद रखिए साल में एक मरतबा 15-20 हज़ार का जानवर ला करके ज़बह कर देना, आराम से डकारा दे दे को बिरयानी खा लेना, ये कमाल नहीं है। पंज वक्ता नमाजों में मस्जिद में पहुंचना, ये दर्जे कमाल है। अगर ये चीज़ है तो सब कुछ है, अगर ये नहीं है तो कुछ भी नहीं। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम नमाजी नहीं हैं, हम कुर्बानी भी कर रहे हैं, ज़कात भी दे रहे हैं, हज भी कर रहे हैं, उमरा भी कर रहे हैं, सदका खैरात भी कर रहे हैं, गरीबों में खूब लुटा रहे हैं, लेकिन हम नमाजी नहीं हैं। सूरह मुदस्सिर के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है, दूसरे रुकू के अंदर के जो अल्फाज हैं आप गौर कीजिए, फी जन्नति यतसालूना अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फी सक़र, फी जन्नति यतसालूना अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फी सक़र क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। जब जन्नत वाले जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नम वाले जहन्नम में चले जाएंगे, मौत को एक दुम्बे की शक्ल में लाया जाएगा, मौत को एक दुम्बा एक जानवर की शक्ल में लाया जाएगा, दोनों के दरमियान मौत को ज़बह किया जाएगा। इससे यह भी मालूम हुआ कि मौत एक मखलूक है, मौत को भी मौत आएगी, और मौत को ज़बह करने से पहले, मौत को मौत आने से पहले फरिश्ते ऐलान करेंगे, जन्नतियों खुश हो जाओ, तुम्हें कभी मौत नहीं आएगी, खूब नेमतों से फायदा उठाओ, और जहन्नमियों से कहा जाएगा अय जहन्नमियों अपने किए को भुगतो, अब तुम्हें भी मौत आने वाली नहीं है। जन्नती खुश होंगे, जहन्नमी वावेला मचाएंगे। जन्नत ऊंचाई पर है, जहन्नम नीचे है। अल्लाह तबारक व तआला जन्नत वालों को ये मौका देगा कि वो जहन्नम वालों को देख पाएंगे, जन्नत वाले जहन्नम वालों को देखेंगे और देखने के बाद सवाल करेंगे, मा सलककुम फी सक़र, अरे आप जहन्नम में जल रहे हैं क्यों? दुनिया में बड़े सियासतदान थे, दुनिया में बड़ी इज्जत वाले थे, दुनिया में लैंड लॉर्ड थे, आपके पास गाड़ियां थी, कोठी थे, बंगले थे, अरे आप जब आते थे लोग अपनी कुर्सियां खाली कर देते थे, लोग आपको सलाम किया करते थे, आज क्या बात है, दुनिया में उतनी इज्जत आ रहा है, जहन्नम में जल रहे हैं। मा सलककुम फी सक़र, जहन्नम में क्यों जल रहे हो? तो जहन्नमियों का पहला जवाब होगा, क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, पहला जवाब यही होगा कि हम दुनिया में सब कुछ थे, दुनिया में बड़ी इज्जत थी, बड़ी दौलत थी, सब कुछ हमारे पास था, लम नकु मिनल मुसल्लीन, लेकिन हम नमाजें नहीं पढ़ते थे। नतीजा, नतीजा क्या निकला? बेनमाजी कहां जाएगा? बोलने रहे आप लोग, बेनमाजी कहां जाएगा? जहन्नम में जाएगा। अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह ताला हमको नमाजी बनने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। हदीस जो चल रही थी याद है या फिर मैं ही बोल दूं? वो देहाती आकर के उसने कितने सवालात किए? चार सवालात किए, इत्तेबाए रसूल पर बात हो रही थी, चार सवालात किए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसने एक सवाल किया अल्लाह के नबी,
ऐसा कोई अमल बताइए जिसको मैं करूं और सीधे जन्नत में जाऊं। उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की इबादत कर, उसकी ज़ात में किसी को शरीक न कर, पंज वक्ता नमाजों की पाबंदी कर, रोज़े रख ले, ज़कात दे दे। अब वो जब जाने लगा तो उसने क्या कहा, अल्लाह अकबर, बड़ी प्यारी बात उसने कही। उसने कहा, ला अज़ीदु अला हाज़ा वला अनकुस। अलग अलग अहादीस के अंदर अलग अलग जुमले हैं, ये सही मुस्लिम की रिवायत। उसने कहा, ला अज़ीदु अला हाज़ा वला अनकुस, ऐ अल्लाह के नबी, जितनी बातें आपने कही हैं उसमें ना मैं ज्यादा करूंगा और ना उसमें कम करूंगा, यानी जितना आपने कहा है उतना ही करूंगा। अब देखें, एक आदमी आकर के जन्नत में जाने का सवाल करता है, नबी से चार बातें सुनता है और आखिर में क्या कह रहा है कि जितना आपने कहा है उतना ही करूंगा, कमी और ज्यादती नहीं करूंगा। लेकिन हम कमी और ज्यादती कर रहे हैं, वैसा ही मान रहे हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है। बोला ना, ये पूछने को जवाब नहीं हमारे पास। हाँ, यही तो है मसला। हम कमी ज्यादती कर लेते हैं। कमी ज्यादती करने वाला दीन के अंदर जन्नत में नहीं जाता। हमारी शादियों को देख लो, हमारे वलीमे को देख लो, हमारी मंगनी को देख लो, हमारे घरों के अंदर चाल चलन देख लो। मुहर्रम के महीने में जब चोंगे बनते हैं तो लोग बोलते हैं, नहीं वो बाजू घर वाले, उनके घर में हमारे बच्चे जाते हैं, अगर हमें भी बना ले रहे। ये सारी की सारी चीजें कमी और ज्यादती हम कर रहे हैं। उसने कहा, अल्लाह के नबी, जितना आपने कहा है उतना ही मैं करूंगा, कमी और ज्यादती नहीं करूंगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्फाज कहे हैं वो आबे जर से लिखने के काबिल हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सर्रहु अन यंजुर इला रजुलिन मिन अहलिल जन्नति फलयंजुर इला अहदा। अगर कोई आदमी किसी जन्नती को देखना चाहता है, इसको देख लो, क्योंकि यह जन्नती है। अल्लाहु अकबर। नबी की ज़बानी मुबारक से किसी के बारे में जन्नत की खुशखबरी मिल जाए तो क्या वह कभी जहन्नम में जाएगा? अल्लाहु अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की खुशखबरी उसको इसलिए सुनाई, उसने कहा आपने जितना कहा उतना ही करूँगा, इसी को कहते हैं इत्तिबा, इसी को कहते हैं इताअत, इसी को कहते हैं फरमाबरदारी। अल्लाह ताला मुझे और आप तमाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत और सच्ची इत्तेबा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब फिर उसी आयत पर आते हैं, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दीजिए, इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत का दम भरते हो, फत्तबिउनी, मेरी इत्तिबा करो। यानी अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिल में है, जांचने का जरिया नबी की फरमाबरदारी है, नबी की इताअत है, नबी की जो है इत्तिबा है। ठीक है, अगर हमने नबी की मोहब्बत में नबी की इताअत की तो हमको फायदा क्या मिलेगा? दो फायदे मिलेंगे, दो इनाम अल्लाह ताला देगा। पहला इनाम, युहबिबकुमुल्लाह, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा। अल्लाहु अकबर, कितना बड़ा इनाम है। अगर हम नबी की सच्ची मोहब्बत और सच्ची इताअत करेंगे तो अल्लाह ताला की मोहब्बत हमको नसीब होगी, अल्लाह हमसे मोहब्बत करने लगेगा। और अल्लाह ताला जिससे मोहब्बत करे वो जहन्नम में जाना तो दूर की बात है, जहन्नम की आग को तक नहीं देखेगा। अच्छा, अल्लाह ताला मोहब्बत कैसे करता है, अल्लाह ताला इंसानों से कैसे मोहब्बत करता है? मुसनद अहमद की रिवायत, जिसको शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही कहा है, अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला अगर किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्राइल को बुला करके कहता है कि ऐ जिब्राइल, मैं फलां बंदे से मोहब्बत करता हूँ, लिहाजा तुम भी फलां बंदे से मोहब्बत करो। जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के अर्श को उठाने वाले फरिश्तों से कहते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के अर्श को उठाने वाले फरिश्तों से कहते हैं कि ऐ फरिश्तों, अल्लाह ताला, मैं जिब्राइल फलां बंदे से मोहब्बत करते हैं, लिहाजा तुम भी फलां बंदे से मोहब्बत शुरू कर दो। कितने स्टेप हो गए? तीन स्टेप हो गए। अल्लाह ताला
जिब्राइल और अर्श को उठाने वाले फरिश्ते मोहब्बत करते हैं। अर्श को उठाने वाले फरिश्ते पहले आसमान के फरिश्तों से, पहले दूसरे तीसरे चौथे और पूरे के पूरे सातवें आसमान तक ये सिलसिला चलता है। सारे के सारे आसमानों को फरिश्तों कहते हैं कि अल्लाह ताला जिब्राइल अर्श वाले पहले दूसरे तीसरे चौथे पांचवें छठे सातवें आसमान के सारे फरिश्ते मोहब्बत करते हैं। अब जो सातवें आसमान के फरिश्ते हैं वो जमीन के फरिश्तों से कहते हैं कि अल्लाह ताला जिब्राइल और फिर उसके बाद अर्श को उठाने वाले फरिश्ते, सातों आसमान के फरिश्ते फलां बंदे से मोहब्बत करते हैं। सातवां आसमान के फरिश्ते जमीन वालों से कहते हैं लिहाजा फलां बंदे से तुम भी मोहब्बत करो, और जमीन के फरिश्ते इंसानों के दिलों में मोहब्बत को डालते हैं और कहते हैं कि फलां बंदे से अल्लाह और पूरा का पूरा सिलसिला पेश करते हैं, लिहाजा तुम भी मोहब्बत करो। अगर किसी आदमी से अल्लाह मोहब्बत करके लोगों के दिलों में मोहब्बत को डालता है तो दुनिया का कोई इंसान भी किसी के दिल में डाली हुई मोहब्बत को कभी भी निकाल नहीं सकता, किसी को बदनाम नहीं कर सकता। अल्लाह हू अकबर, क्या सिलसिला है! यह कोई मामूली बात नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला बंदों से मोहब्बत करता है। किस नतीजे में? जब हम नबी की इताअत करते हैं सच्ची मोहब्बत के साथ। युहबिबुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, और इस पर दूसरा इनाम यह है कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा, तुम्हारे गुनाहों की मग़फ़िरत हो जाएगी। वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह तबारक व तआला बख्शने वाला है और रहम करने वाला है। तो मालूम क्या हुआ, हर इंसान को एक तो अल्लाह तआला से मोहब्बत होनी चाहिए और दूसरे प्यारे नबी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होनी चाहिए। और ये एक बात याद रखिए, नबी से मोहब्बत ईमान की अलामत है। अगर नबी से मोहब्बत है तो ईमान है, नबी से मोहब्बत नहीं है तो ईमान नहीं है। उसकी दलील सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है। अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब इलैहि मिन वालिदिहि व वलदिहि वन्नासि अजमईन। कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपने माँ बाप, अपनी औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा मुझसे मोहब्बत नहीं करता। यानी हमारी मोहब्बत माँ बाप से ज़्यादा किससे होनी चाहिए? हमारी मोहब्बत माँ बाप से ज़्यादा किसके साथ होनी चाहिए? नबी के साथ होनी चाहिए। हमारी मोहब्बत औलाद से ज़्यादा किसके साथ होनी चाहिए? नबी से होनी चाहिए। हमारी मोहब्बत रिश्तेदार दोस्त अहबाब से ज़्यादा किससे होनी चाहिए? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होनी चाहिए। जब हम दुनिया की हर शय से और दुनिया की हर चीज़ से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करेंगे तो तब जा कर के हम मोमिन कामिल होंगे, हमारा ईमान मुकम्मल होगा। इसी तरह सही बुखारी और सही मुस्लिम की एक दूसरी रिवायत, एक देहाती आया और उसने सवाल किया मत अस्सा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कयामत कब आएगी? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उल्टा उससे सवाल किया मा अअदत लहा, कयामत तो जब आएगी सो आएगी, लेकिन तूने कयामत के लिए क्या तैयारी कर रखी है? उसने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं नमाजें तो ज़्यादा नहीं पढ़ता हूँ, रोज़े ज़्यादा तो नहीं रखता हूँ, ज़्यादा सदका खैरात तो नहीं करता हूँ, लेकिन मुझे अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत बहुत ज़्यादा है। अब आप ये न सोचना वो सहाबी, वो जो आने वाला सवाल करने वाला पूछा अल्लाह के नबी मैं नमाजें तो ज़्यादा नहीं पढ़ता हूँ, रोज़े ज़्यादा नहीं रखता हूँ, ज़कात नहीं ज़्यादा नहीं देता हूँ, इसका मतलब आप ये ना समझें कि वो कभी कभी, इसका मतलब ये है कि वो फ़राइज़ की पाबंदी करते थे लेकिन नवाफिल की पाबंदी नहीं करते थे। कई बाद में मौलाना ने पहले मौलाना नमाज़ पढ़ो नमाज़ पढ़ो बोल को बोले, बाद में बोले एक हदीस, हाँ नमाज़ नहीं पढ़े तो भी चलता, ऐसा नहीं है। हदीस को जब आप समझेंगे तो बात इंशाअल्लाह ताला समझ में आएगी।
سنو نے کہا کہ میں فرائض کی پابندی کرتا ہوں لیکن نوافل کی پابندی نہیں کرتا، لیکن میرے دل کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی محبت موجود ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب، قیامت کے دن تیرا انہی کے ساتھ جو ہے شمار ہوگا جن سے تو محبت کیا کرتا تھا۔ یعنی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر محبت کرتا ہے تو تو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی قیامت کے دن رہے گا۔ تو اللہ تعالی ہمیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ قرآن کی ایک آیت، کچھ واقعات، اس کی وضاحتیں اور دو حدیثیں میں نے آپ کے سامنے محبت رسول میں پیش کی ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے۔ پہلے نمبر پر اللہ تعالیٰ سے محبت ہو کیونکہ وہ ہمارا خالق مالک اور مدبر ہے، لیکن انسانوں میں سب سے زیادہ محبت ماں باپ سے زیادہ، بیوی بچوں سے زیادہ، رشتہ داروں سے زیادہ، دوست احباب سے زیادہ محبت کسے ہونی چاہیے؟ اکیلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے۔ لیکن ہمارے کچھ یار دوستوں نے محبت کے لفظ کو ہی بدل دیا ہے، کہتے ہیں کہ محبت نہیں بلکہ رسول سے عشق ہونا چاہیے، محبت رسول نہیں بلکہ عشق رسول، اور اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم عاشقان رسول ہیں۔ ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، لیکن ذرا غور کیجئے، پورے قرآن کے اندر اور احادیث کی جتنی کتابیں ہیں ان تمام احادیث کی کتابوں کے اندر آپ کو لفظ عشق کہیں بھی نہیں ملے گا، بلکہ آپ کو محبت کے الفاظ ملیں گے۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے، عزیز مصر کی بیوی جو ہمارے معاشرے کے اندر زلیخا کے نام سے مشہور ہے، اس کے تعلق سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ عشق کا استعمال نہیں کیا بلکہ شغفہا حب کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ استعمال کیا تاکہ قرآن کی پاکیزگی باقی رہے۔ وہاں پر بھی حالانکہ زلیخا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق رچا رہی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں بھی حب کے لفظ کو استعمال کیا۔ لیکن آج لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کا دم بھرتے ہیں، یہ بالکل صحیح نہیں ہے، سراسر غلط ہے۔ اور غالب نے کہا تھا کہ عشق نے ہم کو نکما کر دیا، اے غالب عشق نے ہم کو نکما کر دیا ہے اے غالب، ورنہ ہم بھی کسی کام کے تھے۔ یہ عشق وشق جو ہے آج کل کے جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں کر رہے ہیں، یہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے یہ جو ساری چیزیں چل رہی ہیں، یہ حرام ہے، حرام، اس کی اجازت نہیں ہے۔ یہاں تک کہ جب منگنی ہو جاتی ہے تب بھی لڑکا اور لڑکی گھنٹوں بات چیت کرتے ہیں جبکہ ابھی کوئی نکاح ہوا ہی نہیں، منگنی ہوئی موبائل نمبر لے لیے، گھنٹوں چیٹنگ کر رہے ہیں اور گھنٹوں جو ہے بات چیت کر رہے ہیں۔ اہل علم نے کہا ہے کہ یہ بھی بات چیت کرنا حرام ہے کیونکہ شادی نہیں ہوئی ہے، نکاح کے بعد آپ اپنی جائز خواہشات کو پورا کر سکتے ہیں۔ تو معلوم کیا ہوا، لفظ عشق جو ہے یہ نبی کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا۔ چلیے ہم تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ لوگ اگر یہ کہیں کہ بھئی نبی سے عشق ہونا چاہیے، چلیے اچھی بات ہے، تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ کہیں، اپنے ماں کے پاس جا کر کے یہ کہیں، اے ماں میں تجھ سے عشق کرتا ہوں، ماں مانے گی؟ ٹھیک ہے، ماں تو وقتی طور پہ مان لے گی کیونکہ ماں تو ماں ہی ہے۔ باپ سے جا کر کے بولو، ابا میں تمہارے سے عشق کرتا ہوں، جوتا نہ مارے تو پوچھنا پھر، کیونکہ بابا کو معلوم ہے عشق کس کو بولتے ہیں۔ بھائی کو بولو میں عشق کرتا ہوں، وہ بھی ڈنڈے مارے گا۔ بہن کو بولو، بیٹی کو بولو، بہو کو بولو۔ جب یہ گندا لفظ ہم اپنے معاشرے میں اپنی ماں، اپنے باپ، اپنی بیوی، اپنی بیوی کو چھوڑ دیجیے، وہ تو ہے ہی ہماری معشوقہ، ہم تو اس سے ساری زندگی چلاتے ہیں، اپنی بہن، اپنی بہو، اپنی بیٹی سے نہیں کر سکتے، تو کیا ہم اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا لفظ استعمال کر سکتے ہیں؟ اللہ کی قسم، ایک مومن تو ایسا کر ہی نہیں سکتا۔
ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا اشد حبا لله. قرآن کے اندر حب کے الفاظ موجود ہیں, حب معنی محبت اردو میں ہے, لیکن سوچیں اور غور کریں غلط لفظ سے جو ہے کس طریقے سے مسلمانوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. اصل میں یہ لفظ آیا کہاں سے؟ یہ لفظ آیا صوفیوں سے, یہ لفظ آیا شیعوں سے, یہ لفظ آیا قوالوں سے. جب کوئی قوالی آپ سنیں گے اس کے اندر سارا کا سارا شرک بھرا ہوا ہے. تو خیر, بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہونی چاہیے نہ کہ عشق. تو یہاں تک ہماری یہ بات, اب سلسلہ اپنا ختم ہو رہا ہے کہ ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے کہ نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے, محبت ہونی چاہیے. لیکن سوال آپ سے یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہے ذات اور دوسرے ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات. ذات کس کو کہتے ہیں؟ آپ کی شخصیت, آپ کی شخصیت کو ذات کہا جاتا ہے. آپ کا سر, آپ کی زلفیں, آپ کی پیشانی, آپ کی بھویں, آپ کی آنکھیں, آپ کے گال, آپ کا چہرہ, آپ کی داڑھی, آپ کے ہاتھ, آپ کا سینہ, آپ کے ہاتھ پیر, آپ کے جسم کا ایک ایک عضو, اس کو کہتے ہیں شخصیت. ایک ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور دوسرے ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات. سوال یہ ہے کہ ہم ذات کو مانیں گے یا بات کو مانیں گے؟ اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ مولانا ہم ذات کو مانیں گے, تو فوراً سوال پیدا ہوگا, ذات کو اگر مانیں گے آپ کا جواب ہوتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ بات کو نہیں مانیں گے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم صرف بات کو مانیں گے, سوال آئے گا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ذات کو نہیں مانیں گے. اس سوال کے جواب کو ڈھونڈنے کے لیے آئیے ایک تاریخ حقائق میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں, دو احادیث کو آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں, دو واقعات کو آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. ایک واقعہ مکہ کا ہے, دوسرا واقعہ مدینے کا ہے, اور ہم اپنے آپ کو جانچنے کی کوشش کریں کہ آیا ہم نبی کی ذات سے محبت کرنے والے ہیں یا نبی کی بات سے محبت کرنے والے ہیں. مکہ میں ایک شخص تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کیا کرتا تھا, اور آپ جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے, آپ کے ابا کا انتقال ہو گیا. جیسے ہی آپ پیدا ہوئے چند مہینوں چند سالوں میں ماں کا بھی انتقال ہو گیا. جب ماں باپ کا انتقال ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا عبد المطلب کے زیر نگرانی پڑھتے رہے, آپ کی کفالت میں رہے. جب عبد المطلب کی وفات کا وقت بھی قریب آ گیا تو انہوں نے اپنے پوتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب کے حوالے کیا, اور ابو طالب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کرتے رہے, یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبی اور رسول بنا دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے مکے والوں کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں, یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, تملک العرب والعجم, اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے, عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے. سب سے پہلے نبی کے گھر والوں نے آپ کی مخالفت کی, نبی کے خاندان والوں نے, نبی کے قبیلے والے نے آپ کی مخالفت کی, یہاں تک کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی دعوت کو عام کیا اور لوگ دھڑا دھڑ اسلام کے اندر داخل ہونے لگے, ابو جہل اور اس کے ساتھی سیدھے ابو طالب کے پاس گئے اور کہنے لگے, اے ابو طالب, اپنے بھتیجے کو سنبھال کر کے رکھنا, اپنے بھتیجے کو سنبھال کر کے رکھنا, کیونکہ تمہارا یہ جو بھتیجا ہے یہ ہمارے بتوں کو برا بھلا کہہ رہا ہے, ہمارے باپ دادا کے دین کو برا بھلا کہہ رہا ہے, ہمارے جو خدا جو رکھے ہوئے ہیں کعبۃ اللہ کے اندر ان کو برا بھلا کہہ رہا ہے, کہتا ہے کہ سارے معبودان باطل کو چھوڑ دو, ایک اللہ کی عبادت کرو. ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو بڑی عجیب چیز ہے, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ بچا کر کے رکھو ابو طالب اپنے بھتیجے محمد کو, ورنہ پھر ان کے ساتھ ہم ایسا معاملہ کریں گے کہ تم دیکھتے رہ جاؤ گے.
अबू तालिब अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। अबू तालिब ने कहा, सुन लो, अगर तुम मेरे भतीजे मोहम्मद की तरफ उंगली भी उठाओगे तुम्हारे हाथ तोड़ करके रख दूंगा, जबान दराजी करोगे तो जबानों को काट दूंगा, अगर आंख उठाओगे तो तुम्हारी आंखों को निकाल दो। अपने भतीजे मोहम्मद को बुलाते हैं और समझाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अब मैं क्या करूं? अबू तालिब ने कहा, मेरे भतीजे जा, तू जिस तरह अपने दीन की दावत देना चाहता है दे दे, तेरी हिफाजत मैं करूंगा, जो भी तेरे लिए रुकावटें परेशानियां आएंगी मैं उनके लिए सद्दे बाप बन जाऊंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुले तौर पर दीन की दावत देते हैं और अबू तालिब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर दम तक इस्लाम की दावत देते हैं। अबू तालिब अपने भतीजे मोहम्मद से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। आखिरी वक्त है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब के पास जाते हैं और कहते हैं कि चचा, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ चचा ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, कामयाब हो जाओगे। दूसरी तरफ अबू जहल और उसके साथी कहने लगते हैं, अबू तालिब, बाप दादा के दीन को छोड़ करके मर जाओगे? मरने के बाद क्या कहोगे? लोग क्या कहेंगे? मुआशरा क्या कहेगा? लोग तुमको जानते हैं, तुम्हारे खानदान को जानते हैं, तुम किस कबीले और किस खानदान से हो, बड़ा चढ़ा करके पेश करते हैं। तो अबू तालिब कहने लगते हैं कि अब मैं कलमा नहीं पढ़ूंगा, मैं बाप दादा के दीन पर ही मरूंगा। यहां तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कान को अबू तालिब के होंठों के पास लेके जाते हैं, मुंह के पास, चचा चचा कलमा मेरे कान में पढ़ो, इनको सुनाई भी नहीं देगा, बाकी जो मामला है अल्लाह ताला से लड़ करके मैं जो है अल्लाह तबारक व तआला से लड़ करके तुम जन्नत में ले जाऊंगा। लेकिन अबू तालिब को हिदायत नसीब नहीं हुई, कुफ्र पर बगैर कर्मे के इंतकाल हो गया, अबू तालिब मर गया। एक दिन गुजर गया, दो दिन गुजर गए, तीन दिन गुजर गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफसोस कर रहे हैं, अल्लाह ताला ने कैसे कैसे जालिमों को और जाहिलों को हिदायत दे दिया, लेकिन अल्लाह ताला ने मेरे चचा को हिदायत नहीं दिया, मेरे चचा को हिदायत नसीब नहीं हुई, अफसोस करते रहते हैं। अल्लाह ताला दिलों की कैफियतों को जानता है ना, इन्नहु अलीमुम बिदाती सुदूर, वो तो दिलों की कैफियतों को जानता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान की एक आयत को नाजिल किया, इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिनल्लाह यहदी मन यशा, आप जिसको चाहते हैं हिदायत नहीं दे सकते हैं, अल्लाह जिसको चाहता है उनको हिदायत देता है। अगर हिदायत देना नबी के हाथ में होता तो नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे और बीवी को हिदायत देते, अगर हिदायत देना नबी के हाथ में होता तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप को हिदायत देते, अगर हिदायत देना किसी नबी के हाथ में होता तो लूत अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को हिदायत देते, अगर हिदायत देना किसी नबी के हाथ में होता तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सगे चचा जिन्होंने दीन की खिदमत की, नबी से बेपनाह मोहब्बत की, उनको हिदायत दे सकते थे। चूंकि हिदायत अल्लाह ने अपने हाथ में रखी है, दो दुनिया का कोई इंसान, कोई वली, कोई सहाबी और कोई इमाम, कोई मुफस्सिर, कोई मुहद्दिस, कोई अल्लामा, कोई आलिम किसी को हिदायत नहीं दे सकता। हिदायत देने वाली ज़ात अल्लाह तबारक व तआला की है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम किसी आदमी को तौहीद की दावत देते हैं, किसी आदमी को हम तौहीद की दावत दें, एक मरतबा, दो मरतबा, दस मरतबा, बीस मरतबा, जब कभी मुलाकात होती है उसको बोलते हैं, साल, दो साल, तीन साल गुजर गए तो अब लोग कहना शुरू कर देते हैं, क्या कहना शुरू कर देते हैं, इतने साल समझाया आखिर ये मानता च नहीं, इतने साल में उसको शिर्क बिदअत से बचाने की कोशिश किया, वो तौहीद पे आने के लिए, सुन्नत पर आने के लिए तैयार नहीं है। मेरे भाई और दोस्तों, जब लोगों ने नबी की बात नहीं मानी तो हम कौन से झाड़ के पत्ते हैं? जब लोगों ने नबी की बात नहीं मानी, वो नबी जिन पर कुरान नाजिल होता था, वो नबी जिन पर जिब्राइल आते थे, वो नबी जिनके सैर कराने के लिए अल्लाह ताला ने सातों आसमानों की सैर कराई, वो नबी जिनको अल्लाह ताला ने सारी कायनात के लिए आखिरी नबी बना करके भेजा, जब उस नबी की बात नहीं मानी गई तो आज हमारी बात मानी जाएगी? लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम दावती काम करना छोड़ दें। एक पानी का कतरा
अगर पत्थर पर कई साल गिरे तो सुराख तो नहीं बना सकता लेकिन गड़ा जरूर बनाता है। एक पानी का कतरा, उसकी कोई ताकत नहीं है, फूंको निकल जाएगा, लेकिन कई साल तक मुसलसल किसी पत्थर पर गिरता रहे तो वो पत्थर को सुराख तो नहीं कर सकता, तोड़ तो नहीं सकता, लेकिन उसके अंदर गड़ा बना सकता है। क्या हमारी दावत से अल्लाह ताला किसी का दिल नरम नहीं कर सकता? और इससे बड़ी बात है, आगे की बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला उसको हिदायत दे सकता है। और नबी के उस तरीके को अपनाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई थे, मुबल्लिग थे। आप जो है आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर दावत और तबलीग के जो काम को किया वो ये है, दिन भर दावती काम करते और रात में हाथ उठा करके दुआ करते थे, ऐ अल्लाह मैं फलां फलां को दावत देने गया था, दावत देना मेरा काम, हिदायत देना तेरा काम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी, ऐ अल्लाह दो उमर को हिदायत दे, दो में से किसी एक को हिदायत दे दे। अल्लाह ने दो उमर को तो हिदायत नहीं दी, एक उमर को हिदायत दी। एक है अमर बिन हिशाम और दूसरे हैं उमर बिन खत्ताब। अमर बिन हिशाम किसको कहते हैं जी? अरे जोर शोर बोलो जी, पक्की बात है? हाँ, यहां आके अटक गए। अमर बिन हिशाम अबू जहल का ये लकब है और उमर बिन खत्ताब उमर फारूक रजी अल्लाह तआला को हम जानते हैं। अल्लाह ने अबू जहल को हिदायत नहीं दी लेकिन उमर फारूक रजी अल्लाह तआला को अल्लाह तआला ने हिदायत के फैसले किए। तो यहाँ असल बात अबू तालिब की आपके सामने पेश करनी है, वो ये है कि अबू तालिब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से बेपनाह मोहब्बत करते थे, नबी की ज़ात से बेपनाह मोहब्बत करते थे, लेकिन उनको नबी की बात से मोहब्बत थी नहीं थी। नतीजा क्या निकला? कुफ्र पर मौत हुई। अबू तालिब की किस पर मौत हुई? कुफ्र पर मौत हुई। और सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने इस हदीस के रावी हैं, कल क़ियामत के दिन सबसे हल्का अजाब, सबसे कम दर्जे का जहन्नम का अजाब अल्लाह ताला मेरे चचा अबू तालिब को देगा। और वो अजाब क्या होगा? जहन्नम की आग के जूते मेरे चचा के पैरों में पहनाए जाएंगे, उसकी गर्मी इतनी सख्त होगी, उनका दिमाग ऐसे खौल रहा होगा जैसे एक गोश्त की हांडी में खत खत की आवाज़ आती है। अल्लाह अकबर। जूते कहाँ पहनाए जा रहे हैं मेरे भाई और दोस्तों, माई और बहनें गौर करें, जूते पैरों में पहनाए जा रहे हैं लेकिन उसकी तपिश, उसकी गर्मी, उसकी हरारत सर में, दिमाग में महसूस की जा रही है। आप अंदाजा लगाएं, जहन्नम का सबसे हल्का अजाब है ये जो अबू तालिब को दिया जा रहा है, तो जहन्नम का सबसे खतरनाक अजाब अल्लाह ताला कैसे कैसे लोगों को देगा। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे, ये दुआ आप याद कर लीजिए, अगर कोई शख्स ये दुआ पढ़ता है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना, तीन मरतबा पढ़ता है तो जन्नत कहती है ऐ अल्लाह ये मेरे अंदर दाखिल होना चाहता है, लिहाजा तू मेरे अंदर इसको दाखिल कर दे। और अगर कोई आदमी तीन मरतबा ये दुआ पढ़ता है, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, तो जहन्नम कहती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम ये कहती है कि ऐ अल्लाह ये मेरे से पनाह मांग रहा है, मेरे अंदर दाखिल होना नहीं चाहता, लिहाजा तू इसको मेरे अंदर दाखिल होने से बचा ले। इन दोनों जो है दुआओं को अगर हम एक दुआ में इकट्ठा करते हैं तो दुआ इस तरह बनेगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नत व अऊज़ु बिका मिनन नार, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नत व अऊज़ु बिका मिनन नार। कम से कम कितनी मरतबा पढ़ना है? तीन मरतबा पढ़ना है। नमाजों की पाबंदी हो, कुरान की तिलावत हो, जिक्र अजकार हो, सदका खैरात हो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत हो, सुबह शाम जब कभी भी मौका मिले, तीन मरतबा नहीं, छः मरतबा नहीं, नौ मरतबा नहीं, बारह मरतबा नहीं, आप जितना मर्जी पढ़ते जाइए और जितना ज्यादा पढ़ेंगे उतना ही हम जन्नत के करीब होंगे और जहन्नम से दूर हो जाएंगे। अबू तालिब ने नबी की ज़ात से मोहब्बत की, नबी की बात से मोहब्बत न करने, नबी की बात को न मानने की वजह से अबू तालिब कहाँ चले गए? कहाँ चले गए? जहन्नम में चले गए। ये वाकया है मक्के का।
अब आइए मदीने का एक वाक्य आपके सामने पेश कर देता हूं। मदीने के अंदर एक शख्स ऐसा था जो नबी की बात को मानता था, वक्ती तौर पर नबी की बात को मानता था, लेकिन नबी की जात से उसको मोहब्बत नहीं थी। वक्ती तौर पर नबी की बात को मानता, नबी के पीछे नमाज पढ़ता, नबी के कहने पर मजलिसों में शरीक होता, नबी के साथ दस्तरखान पर बैठता, नबी के साथ मशवरे में होता था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को वक्ती तौर पे मानता था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से उसको मोहब्बत नहीं थी, बल्कि नबी की जात से उसको दुश्मनी थी। और वो शख्स है अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल, जिसको रईसुल मुनाफिकीन कहा जाता है। अब्दुल्ला बिन उबई इब्ने सलूल या उबई इब्ने सलूल के नाम से भी मशहूर है, और अहादीस की किताबों के अंदर रईसुल मुनाफिकीन इसको कहा जाता है। अच्छा, मैं ये सवाल आपसे करना चाहता हूं, मुनाफिक यहूदियों में होते हैं या ईसाइयों में होते हैं? सोचकर जवाब दो, मुनाफिक यहूदियों में होते हैं या ईसाइयों में होते हैं? यहूदियों में होते हैं जी। कहां होते हैं मुनाफिक? मुसलमानों में होते हैं। अजब तमाशा यह है कि यहूदियों में, मुसलमानों में जो है मुनाफिक होते हैं, यहूदियों और ईसाइयों में नहीं होते। और ये मुनाफिक क्या होते हैं? दिल में एक, जबान पर एक, जिसको हम लोग अपनी जबान में कह सकते हैं दो मुंह का सांप। यहां गया तो यहां की बोलता, वहां गया तो वहां की बोलता। जब मुसलमानों के साथ रहता तो मुसलमानों की गाता, और जब गैरों के पास जाता है तो उनकी गाना शुरू कर देता। इसको इस्लाम से, अल्लाह से, रसूलुल्लाह से कोई मोहब्बत नहीं थी। और आपको मालूम होना चाहिए, वाकिया इफ्क है, सीरत की किताबों के अंदर आप जाकर के देख लें, अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा पर इसने बदकारी का इल्जाम लगाया था। और अल्लाह तबारक व तआला ने अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की बरात को सूरह नूर की 10 आयतों के जरिए से 11 से 20 तक वाजे कर दिया कि आयशा कोई बदकार औरत नहीं है, बल्कि सबसे बड़ा नालायक और निकम्मा अगर कोई है तो वो शख्स है जिसने आयशा पर इल्जाम लगाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना पहुंचे हिजरत करके, तो उस वक्त अब्दुल्ला बिन उबई इब्ने सलूल को मदीने वाले अपना सरदार बनाने वाले थे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर ईमान लाया, उसकी सरदारी जाती रही। उसने देखा कि अब मुझे कोई भी नहीं पूछ रहा है, मेरी सरदारी भी निकल गई, तो उसने बादिले नखास्ता, दिल न चाहते हुए भी अपने आप को मुसलमान शो कर दिया। लेकिन उसको अल्लाह से, रसूलुल्लाह से, कुरान से, मुसलमानों से, सहाबा से, सहाबिया से, अंदर से उसको दुश्मनी थी। और वो मौके और महल की तलाश में रहता कि कोई भी मौका मिले तो फौरन वो मुसलमानों को परेशान करना चाहता था। यहां तक के वाकिया इफ्क में जो अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला पर इसने इल्जाम लगाया था, अल्लाह ने कुरान को नाजिल करके बरात का इजहार किया, और मदीने के अंदर बाकायदा कौन कौन मुनाफिक थे अल्लाह ताला ने नबी को बता दिया। कुछ सहाबा इकराम गए, गालिबन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, कहने लगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने हमारी माँ पर इतना बड़ा इल्जाम लगाया अम्मा आयशा पर, अल्लाह के नबी हुक्म दीजिए, मैं गर्दन उड़ा दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े अखलाक वाले थे, प्यार से आपने फरमाया छोड़ दो, उसका मामला अल्लाह के हवाले कर दो, कहीं लोग ये न कहना शुरू कर दें कि मोहम्मद अपने साथियों को कत्ल करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह है नबी के उम्दा अखलाक। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी बाहयात हैं, नबी की जिंदगी में वो मर जाता है। कौन? उबई इब्ने सलूल। जब मर गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उबई इब्ने सलूल का बेटा आता है, और बेटे का नाम भी अजीब बात यह है कि अब्दुल्ला, बाप का नाम भी
अब्दुल्ला, अब्दुल्ला बिन उबई इब्ने सलूल, उसका बेटा उबई इब्ने सलूल का बेटा वो भी अब्दुल्ला है, वो आकर के कहने लगता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी चादर मुबारक दे दीजिए ताकि आपके जिस्म पर लगी हुई बाबरकत चादर के अंदर अपने बाप को लपेट करके मैं कब्र के अंदर उतार दूँ, हो सकता है कि अल्लाह ताला मेरे बाप के साथ खैर का मामला करे। अल्लाह अकबर, नबी का जानी दुश्मन है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर मुबारक उठा करके उसके हाथ में दे देते हैं। ये है नबी के अखलाक, ये है नबी के अखलाक। अगर हमारा आज कोई दुश्मन मर जाता है, कोई रिश्तेदार जिसका हमारे साथ जो है झगड़ा था मर जाता है, खबर सुनकर के कहते हैं अच्छा हुआ मर गया, पता नहीं और कितने फितने करता, और अगर ये कहा जाए फना वक्त में नमाज जनाजा रखी गई है, मैं नहीं आता उसकी नमाज जनाजा में, ऐसा मालूम होता इन्हीं आपको नमाज जनाजा पढ़ा तो अल्लाह इसे जन्नत में दाखिल कराया तो मैं कहां जाते। आज दुश्मनियां ऐसी चल रही हैं, तिजारत में दुश्मनियां, मामलात में दुश्मनियां, रिश्तेदारों में दुश्मनियां, बाप बेटे में दुश्मनियां, बीवी शौहर के अंदर दुश्मनियां, इतनी ज्यादा दुश्मनियां हैं हम नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को देखिए, चादर मुबारक दे दी, जब नमाज जनाजा पढ़ाने का वक्त आया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए आगे गए, अब्दुल्ला के कहने पर, बेटे के कहने पर जब आगे बढ़े, उमर बिन खत्ताब ने नबी का हाथ पकड़ लिया और कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस मुनाफिक की नमाज जनाजा पढ़ाएंगे, आप ऐसे शख्स की नमाज जनाजा पढ़ाएंगे, इस्लाम को, मुसलमानों को, आपको, अल्लाह सबको नुकसान पहुंचा है, क्या आप इसकी नमाज जनाजा पढ़ाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ को उमर बिन खत्ताब के गिरफ्त से छुड़ाते हैं और ये कहते हैं अय उमर अल्लाह ने मुझे इख्तियार दिया है मैं पढ़ाऊं या ना पढ़ाऊं, लेकिन मैं पढ़ाने ही को पसंद करता हूं। अल्लाह अकबर, जरा देखिए नबी के अखलाक। हमको नबी की सीरत से सीखना है, यह सिर्फ मोहब्बत रसूल का दर्श नहीं है, सारी चीजें सीखिए, दुश्मनियों को दिलों से निकाल दीजिए, बग़्ज़ो इनाद को निकाल दीजिए, प्यार और मोहब्बत को आम कीजिए, इत्तेफाक व इत्तेहाद के साथ रहिए, अपने घरों को रहमत वाला घर बनाइए, खैर और बरकत वाला घर बनाइए। जब तक हमारे घरों के अंदर, हमारे दिलों के अंदर मोहब्बतें नहीं होंगी, ये सारे के सारे नबी के मोहब्बत करने के दावे झूठे हैं। नबी का जानी दुश्मन है, चादर मुबारक दे देते हैं, नबी नमाज जनाजा पढ़ाते हैं, अल्लाह अकबर, और हमारी दुश्मनी ऐसी होती है कि हम नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ते। अगर आपने किसी की नमाज दुश्मनी में नहीं पढ़ी है तौबा करके उठो, तौबा करके उठो, और अगर आप आइंदा आपने दुश्मनी का इरादा किसी से कर लिया है वही मेरा दुश्मन है, मेरे भाई और दोस्तों माफ कर दो ना, माफ करने वाला बड़ा होता है या छोटा होता है, माफ करने वाला बड़ा नहीं होता, माफ करने वाला अजीम होता है, और वो अजमत उसकी क्या कहने। कुरान और हदीस के अंदर अल्लाह ने तौफीक दी तो माफी के बारे में भी एक मुकम्मल दर्स हो सकता है कि माफी और तलाफी दरगुजर किसको कहते हैं। तो ये बहुत बड़ी चीज है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल के अंदर कोई चीज नहीं रखी, आपने चादर मुबारक भी दे दी और नमाज जनाजा भी पढ़ा दी। तीसरा मरहला आया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान देर से पहुंचे, उबई इब्ने सलूल को कब्र में उतार दिया गया था, अभी मिट्टी नहीं डाले थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कब्रिस्तान पहुंचे, कहते हैं कि उसकी लाश को बाहर निकालो, लाश को बाहर निकाला गया, आपने अपने रान पर, अपनी मांडी पर उसके सर को रखा और फिर उसके बाद अपना लुआब दोहन, अपना थूक उसके होंठों पे लगाया। अल्लाह अकबर, कितने काम हुए, तीन काम। पहला काम आप अपने चादर मुबारक दे दी, दूसरा काम नमाज जनाजा आपने पढ़ाई, तीसरा काम अपना लुआब दोहन, अपना थूक उसके होंठों पे लगाया। बुखारी हदीस नंबर 1260 पर 9, हदीस नंबर 1270, इन दो हदीसों के अंदर ये तीन चीजें बयान की गई हैं, आप अहादीस के अंदर जाकर के देख सकते हैं। ये तीनों चीजें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किए, कब्रिस्तान से निकले।
कब्रस्तान से जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, फौरन जिब्राइल अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर के सूरह तौबा की आयत नंबर 84, सूरह तौबा की आयत नंबर 80 को अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल किया। अल्लाह तबारक व तआला ने किन आयतों को नाजिल किया जरा उस पर गौर कीजिए और देखिए अपने आप पर गौर कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे क्या चाहता है और अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुक्म दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम माता अबदा वला तकुम अला कब्रिही इन्नहुम कफरू बिल्लाहि व रसूलिही व मातू व हुम फासिकून। अल्लाहु अकबर। ऐ काश हम कुरान को समझने वाले होते तो फिर इतनी लंबी चौड़ी तकरीर करने और समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जिब्राइल आए और कुरान को नाजिल किया सूरह तौबा की आयत नंबर 80 पर 4, वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम माता अबदा। ऐ अल्लाह के नबी, आपने नमाज जनाजा पढ़ाई, ठीक है, आइंदा आप ऐसे मुनाफिकों की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाएंगे। वला तकुम अला कब्री ही, उसकी कब्र पे खड़े होकर के मगफिरत की दुआ नहीं करेंगे। ذلك انهم كفروا بالله ورسوله, क्योंकि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफ्र किया है, अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की है। وماتوا وهم فاسقون, और इस हालत में मौत भी है कि ये फासिक और फाजिर हैं। और इससे बड़ी बात सूरह तौबा की आयत नंबर 80 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله لهم ذلك بانهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐसे मुनाफिकों के लिए मगफिरत की बख्शिश की दुआ करें या ना करें, आप ऐसे मुनाफिकों के हक में इस्तगफिर लहुम औ ला तस्तगफिर लहुम, ऐसे लोगों के हक में मगफिरत की बख्शिश की दुआ करें या ना करें, इन तस्तगफिर लहुम 70 मरतन फलन यगफिर अल्लाहु लहुम, अगर आप एक दो मरतबा नहीं, 10 15 20 25 मरतबा नहीं, 70 मरतबा भी ऐसे मुनाफिकों के हक में मगफिरत की दुआ करेंगे, अर्श वाला रब ये ऐलान करता है कि ऐसे मुनाफिकों की हम कभी भी मगफिरत और बख्शिश नहीं करेंगे। अल्लाह अकबर। मेरे भाई और दोस्तों, कहां जा रहे हो? एक मुनाफिक की जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जनाजा पढ़ना उसको नसीब हुआ, अपनी चादर मुबारक दे दी, आखिर वक्त में थूक भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके होंठों पर लगाया, लेकिन रब ऐलान करता है एक दो मरतबा नहीं, 70 मरतबा भी ऐ नबी अगर आप मगफिरत की दुआ करेंगे हम हरगिज हरगिज नहीं बख्शेंगे। इन्नहुम कफरू बिल्लाहि व रसूली, क्योंकि इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफ्र किया है, नाफरमानी की है। हमारी ज़िंदगी में कितने अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानियाँ हो रही हैं और हम ये ठेका लेकर के बैठे हैं कि मरेंगे तो सीधा जन्नत में जाएंगे, ये मुँह और मसूर की दाल, क्या मुँह लेके जाएंगे अल्लाह ताला के पास? न हमारे दिलों के अंदर अल्लाह की मोहब्बत, न हमारे दिलों में रसूलुल्लाह की मोहब्बत, न हमारे दिलों हमारे पास अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फरमाबरदारी, न हमें नमाजें पसंद हैं, न रोज़ा पसंद है, न हज और ज़कात पसंद है, दुनिया के पीछे हर कोई भाग रहा है। मेरे भाई और दोस्तों, इस मुनाफिक के अंजाम को देखें, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी अल्लाह ताला ने मगफिरत बख्शिश करने से इनकार कर दिया। अब हमारे माशरे के अंदर आदमी जब मरता है तो उसके सर के पास, कंधे के पास, उसके सीने में गंजुल अर्श ठोसते हैं और एक बाबा साहब के पास बड़ी तावीज़ लेके आते हैं, इन्हों मरे देखो अब सीधा जन्नत में जाना, उन्हें सर्टिफिकेट का पूरा जो है निज़ाम सिस्टम लेकर के बैठा हुआ है, 2200 रुपये दे दो और मैं तुम्हें सीधे जन्नत की सर्टिफिकेट, अब सीने पे भी रख रहे हैं, सीने पे कलमा भी लिखा जा रहा है, पीशानी पे भी कलमा लिख रहे हैं, गंजुल अर्श रख रहे हैं, पता नहीं क्या क्या चीज़ें, अब वो सारी की सारी चीज़ें रख रहे हैं। नबी ने चादर मुबारक दी, नबी ने नमाज जनाजा पढ़ाई, नबी ने अपना लुआब मुबारक जो है लगाया, क्या दुनिया में कोई नबी से बढ़कर अजीम इंसान हो सकता है? क्या दुनिया में कोई अजीम हस्ती हो सकती है? नबी की बात नहीं मानी गई, अल्लाह ने इनकार कर दिया, अल्लाह ने कहा कि आपकी बात नहीं मानी जाएगी क्योंकि यह मुनाफिक मरा है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसको जहन्नम रसीद कर दिया। अब जुमले को हम दुरुस्त करते हैं,
मक्के का वाकया भी पेश किया गया, मदीने का वाकया भी पेश किया गया। मक्के में एक शख्स ऐसा था जो नबी की ज़ात से मोहब्बत करता था, लेकिन नबी की बात से मोहब्बत नहीं करता था। कहाँ गया? अरे बोलो ना भाई, कहाँ गया? जहन्नम। बेजार तो नहीं आ रहे हैं आप लोग? मौलाना बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं, क्या हो गया ऐसे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से बेपना मोहब्बत करता था, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से उसको मोहब्बत नहीं थी। कहाँ गया? जहन्नम में। और मदीने वाला वो शख्स जो वक्ती तौर पर नबी की बात को मानता था, लेकिन नबी की जात से उसको मोहब्बत नहीं थी, कहाँ गया? जहन्नम में गया। अब सवाल ये है कि हम जात वाले हैं या बात वाले हैं? अरे अब तो जवाब दो ना भाई जी, जात वाले हैं या बात वाले हैं? जात वाले। इसका मतलब बात वाले नहीं है, नबी की बात नहीं मानते, खाली जात। दोनों को मानना पड़ेगा। जब तक हम नबी की जात को नहीं मानेंगे, बात का कोई फायदा नहीं। नबी की बात को मान रहे हैं तो नबी की जात को मानने का फायदा नहीं है। मुसलमानों के अंदर कुछ लोग हैं जो नबी की जात को लेकर के पूरी मोहब्बत 12 रबीउल अव्वल को बाहर निकलती है। साल में एक ही मर्तबा मोहब्बत करते हैं। अल्लाह का शुक्र है अहले हदीस साल में एक मर्तबा नबी से मोहब्बत नहीं करते, बल्कि 24/7 हफ्ते के 7 दिन, महीने के 30 दिन और साल के 360 या 65 दिन हम किससे मोहब्बत करते हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। और आजकल के हालात पर शायर ने बड़ी प्यारी बात कही है कि कहते हैं कुछ लोग मेरे रग में नबी नबी, कहते हैं कुछ लोग मेरे रग में नबी नबी, लेकिन पढ़ते हैं नमाज हफ्ते में कभी कभी। कहते हैं कुछ लोग मेरे रग में नबी नबी और पढ़ते हैं नमाज हफ्ते में कभी कभी। नबी का नाम सुनते ही झूम जाते हैं, नबी का नाम सुनते ही झूम जाते हैं और नबी का हुक्म सुनते ही घूम जाते हैं। हालात पर शायर ने बिल्कुल फिट बात की है। आजकल के हालात मुसलमानों के यही हैं कि कहते हैं कुछ लोग मेरे रग में नबी नबी और पढ़ते हैं नमाज हफ्ते में कभी कभी, नबी का नाम सुनते ही झूम जाते हैं और नबी का हुक्म सुनते ही घूम जाते हैं। और आज मुसलमानों का यही हाल है। कुछ लोग नबी की ज़ात को मानते हैं तो नबी की बात को नहीं मानते, कुछ लोग नबी की बात को तो अहमियत देते हैं लेकिन नबी की ज़ात की कोई अहमियत उनके पास नहीं है। तो मोहब्बत किससे होनी चाहिए, दोनों से या किसी एक से? इन दोनों से मोहब्बत होनी चाहिए। जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से मोहब्बत करेंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से मोहब्बत करेंगे, तब जाकर के मसले का हल निकलेगा, वरना आधा तीतर आधा बटेर, आधा तीतर आधा बटेर। ना खुदा ही मिला, ना विसाले सनम, ना उधर के रहे ना इधर के रहे और बीच में लटकते रहे। आज ज़रूरत इस बात की है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करें। और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोह कलम तेरे हैं। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, आज मोहब्बत रसूल का जो दर्स है इसके अंदर यही चीज़ है। और जो आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है वो कभी नमाज नहीं छोड़ता, वो कभी सुन्नतों को नहीं छोड़ता, वो कभी रस्म और रिवाज को अहमियत नहीं देता, वो कभी बिदआत पर अमल नहीं करता, वो कभी शिर्क की तरफ नहीं करता, वो कोई हराम काम नहीं करता, वो कोई गलत काम नहीं करता, उसके दिल के अंदर रसूल की मोहब्बत है। रसूल ने कह दिया मुझे यही करना है, वो सारी ज़िंदगी वही काम करता है। वरना फिर अगर कोई आदमी ये ढंडोरा मारते फिरे मुझे नबी से मोहब्बत है मोहब्बत है मोहब्बत है, ये देखेंगे कि वो नबी की इत्तिबा कितनी करता है। एक आला है, एक फार्मूला है जांचने के लिए, जो अल्लाह ताला ने कुरान करीम के ज़रिए से हमको दिया है। आखिर में मैं अपनी बातों को समेटते हुए यही कहना चाहूँगा कि देखिए, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत ही हमको जन्नत में ले जा सकती है। और ये मोहब्बत बिल्कुल पाकीज़ा होना चाहिए, मतलब परस्ती इसके अंदर नहीं होनी चाहिए, इश्क उश्क का कोई चक्कर इसके अंदर ना हो, बल्कि सच्ची और पक्की मोहब्बत
एक तो अल्लाह से हो और दूसरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो, फिर उसके बाद आप अपने माँ बाप को रखें, आप अपने बीवी बच्चों को रखें, आप अपने रिश्तेदारों को रखें, अपने दोस्त अहबाब को रखें, अड़ोस पड़ोस को रखें। ये मोहब्बत का जो है उसके बाद वाले दर्जात हैं, लेकिन पहले नंबर पर इंसानों में सबसे ज़्यादा मोहब्बत अकेले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करनी चाहिए। करेंगे इंशाअल्लाह ताला। आखिर में अपनी बात को ख़त्म करने से पहले मैं आप तमाम का और ख़ास करके मेरे साथ जो काफ़िले में शरीक हैं, हमारे कोप्पड़ से साथ में आए हैं हिमायतुल्ला भाई, और साथ में हमारे काफ़िले के साथ हमारे इलियास भाई और यूनुस भाई भी हम लोग साथ थे, और बाकायदा एक टीम की शक्ल में हम लोग एक तो जो है बल्लारी से यहाँ तक पहुँचे, और आप लोगों ने अपना कीमती वक्त निकाला, और आज के इस मसरूफ़ तरीन दौर में आप अपना वक्त निकाल करके अल्लाह और उसके रसूल की बातों को सुनने के लिए आते हैं, इसमें मेरा कमाल भी नहीं, आपका कमाल भी नहीं। तौफीक किसकी है? अगर उसकी तौफीक ना होना, पता नहीं हम कौन से वो झाड़ को फेरे मार रहे होते, कौन से दरख्त के सामने या किसी पत्थर के सामने हाथ जोड़े होते। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमको तौहीद परस बनाया है, लेकिन इसी तौहीद को लेकर आगे बढ़िए, फिर उसके बाद देखिए इसी तौहीद के साथ जब मोहब्बत भी मिल जाए तो फिर अमल करने का मज़ा भी बड़ा आता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बुल आलमीन मुझे और आप तमाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। ऐ अल्लाह ताला हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तुझसे मोहब्बत तो करते हैं, ऐ अल्लाह तू भी हमसे मोहब्बत करने वाला बन जा। ऐ अल्लाह इसी मोहब्बत के साथ हमको अपनी जन्नत के अंदर दाखिल कर दे। ऐ अल्लाह हमें जो बीमार हैं उनको शिफाए कामिला आजिल अता फरमा, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह हलाल खाने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हराम लुक्मे से बचने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे घरों में खैर व बरकत अता फरमा, हमारी ज़िंदगियों में खैर व बरकत अता फरमा, हमारे कारोबार में खैर बरकत अता फरमा, हमारी औलाद को दीनी तरबियत करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारी माएँ बहनें जितनी आए हुए हैं और यहाँ जितने सारे अफराद मस्जिद के अंदर बैठे हुए हैं या जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है, जो कुछ भी लोग सुन रहे हैं, ऐ अल्लाह हम सब की मगफिरत फरमा, हम सब की मगफिरत फरमा, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा, सारी ज़िंदगी तेरी बंदगी करने की तौफीक अता फरमा। जब तक हमें जिंदा रख, इस्लाम पर जिंदा रख, और खातिमा बिल खैर फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।